हाँ ईमान, क्या कर रही हो? ये क्या कर रही हो? ओह अच्छा। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल? उम्मीद करते हैं कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। जी दोस्तों ईमान फातिमा ने बफलो खोली है और ये बोल रही है जी चाचू मैं इसे चराने ले जा रही हूँ। ईमान फातिमा जी ले आइए बफलो को, इधर खोल के किधर इधर ही चराओगी? जल्दी से ले आओ, जल्दी से ले आओ। उधर उधर वो बफलो गई, उधर उधर गई, छोड़ दी तुमने, छोड़ दी। क्या? ये बकरियां भी हैं इधर चल रही हैं, देखो ये मानो ईमान फातिमा की बकरियां। और जी दोस्तों ईमान फातिमा ने संगली खोल दी थी तो इसको मैं ज़रा पकड़े खींचता हूँ इधर इस साइड पे, इधर चराते हैं इसको। और जी तो हमारी ये बड़ी चराओ बफलो ईमान फातिमा, इसको खिंचवाओ, जोर बड़ा इसमें, इधर आओ। ओए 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 ओए, ये तो तंग कर रही है, इसको भगाते हैं यहाँ से। जी दोस्तों ये है ज़रा गाँव देहात है जी, माहौल चेक करें जी, बादल है आसमान पे और जी हल्की सी बारिश हुई थी, सिर्फ किनी मिनी गिरी थी। और ईमान फातिमा आ गई है जी यहाँ पे। और ईमान फातिमा पकड़ो पकड़ो पकड़ लो इसको, पकड़ लो बफलो को। होए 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 होए, गिर ना जाना। किधर जाना आपने? ओए ये तंग बड़ी कर रही है ईमान, ये तुमसे तो हाथ ही नहीं आती है, मैं तंग बड़ी कर रही है। जी दोस्तों ये है ज़रा घास सब्ज़ा जहाँ पे जी हमारी बफलो चल रही है, लेकिन चरने का ऐसा बड़ा शौक़ है। और ईमान फातिमा कहती है काबू ही नहीं आती। और जी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें। जी दोस्तों ईमान फातिमा का चैनल इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जी। जैसा कि हमारी बफलो चल रही है, अभी इसको काफ़ी देर होगी चरते हुए। तो ये जी माहौल है, यहाँ पे बकरियाँ बनी हुई हैं और ईमान फातिमा जी मस्ती कर रही है यहाँ पे। दोस्तों ये है विलेज लाइफ, ये हमारी रानी है जी, इसको बस चराई जाओ इसको जितनी में। ये जी इधर बफलो खिजी तोड़ रही, तोड़ लो। खजूर का जी दरख्त है, उसमें से ईमान फातिमा खजियाँ वो लगी हुई है ना खजूरें, वो उनको नीचे गिरा रही है। बफलो